हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल रेड चिली फूड हब। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ जिंजर लेमन टी की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि एक होम रेमेडी है। इसे पीने से हमें कोल्ड, कफ और थ्रोट इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम में काफ़ी रिलीफ मिलता है। इसे बनाने के लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हमारी किचन में इजीली मिल जाते हैं। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। हम एक पैन में 1.5 यानी 1.5 कप पानी ऐड करेंगे। इसे थोड़ा सा गर्म करेंगे। अब इसमें 1 स्पून ग्रेटेड जिंजर यानी अदरक ऐड करेंगे। आप इसकी जगह क्रश्ड जिंजर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें 2 क्लोव यानी लौंग ऐड करेंगे। अब इसमें 5 से 6 ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च डालेंगे। आप इसकी जगह ब्लैक पेपर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें सिनेमन पाउडर यानी दालचीनी का पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी ऐड करेंगे। इन सबको हम मिक्स करेंगे। ये सब अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर 2-3 मिनट के लिए अच्छे से कुक करेंगे। अब इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। हम इसे मीडियम फ्लेम पर बॉईल होने देंगे ताकि जो फ्लेवर्स हैं वो पानी में अच्छी तरह आ जाएं। दो 3 मिनट हो चुके हैं। हमारी चाय अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब हम गैस फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे सर्व करना शुरू करेंगे। अब हम एक कप लेंगे, उसमें 1 चम्मच हनी यानी शहद ऐड करेंगे। अब इसमें 1 स्पून लेमन जूस यानी नींबू का रस ऐड करेंगे। हमने जो जिंजर टी बनाई है उसको इस कप में डालेंगे। हम इसको स्पून की हेल्प से अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि जो हमने हनी और लेमन जूस ऐड किया है वो भी इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये हमारी जिंजर लेमन टी बनके रेडी है। आप भी इस होम रेमेडी को ट्राई करें और अपनी फीडबैक ज़रूर शेयर करें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और न्यू रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।